अन्नपूर्णा घर का खाना में आपका स्वागत है। आज फिर मैं सुबह 5 बजे उठकर लग गई थी। आज मैंने फ्रिज साफ़ किया। ये देखो पूरा अंदर से ये सब, ये देखो बंद कर रखा। अभी मैंने पूरा साफ़ कर दिया, पूरा क्लीन। बहुत गंदा हो रहा था। देखो कितना सामान फ्रिज के अंदर होता है, कितना बड़ा फ्रिज है। ये मैंने सब्जियां स्टोर करी हुई सारी काट काट कर। देखो गाजर कितनी फ्रेश, गोभी, ये मैंने प्यूरी बनाई हुई है 3-4 डब्बे। ये भी प्यूरी है, ये भी प्यूरी है सारा। और ये सब सामान धोऊंगी अभी। देखो सब पूरा दिखाती हूँ आपको जब सामान लग जाएगा। ओके बाय।